सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला देने के बाद लोगों में फैसले को लेकर काफी संतुष्टि मन में दिखी गई। 50 सालों से टक्कर बापा यहाँ पर शीतला देवी मंदिर है। बाप दादा यहाँ पर पूजा अर्चना करते हैं। महिलाओं ने नाचकर अपनी खुशी व्यक्त की। खासदार पूनमताई महाजन इनके निधि से यह मंदिर का कुर्ला टक्कर पप्पा में शीतला देवी मंदिर को नए तरह से बनाया गया। हमने सबने पाड़े वाले ने पूरा सहयोग दिया है। हमें बहुत खुशी है। हमारी कुल देवी है माता रानी। जब हम बच्चों को जब देवी आती है तब उसका हम दर्शन करवाते हैं, उससे बच्चे हमारे स्वस्थ रहते हैं। कल का फैसला क्या लगा? कल का फैसले से सब खुश है। और ये शीतला माता की मूर्ति हम सबको बहुत अच्छी लगी। बहुत सुंदर, बहुत प्यारी मूर्ति है। तो हमें यहाँ इधर आना हमें दिल से खुशी मिली हमें। और सब हमने बहुत अच्छा सा मनोरंजन किया है, बहुत अच्छी सजाया है इधर। तो हम दिल से बहुत आभारी है जिन्होंने ये कार्यक्रम किया है। मेरा नाम वो कलश इसके लिए रखते हैं कि माता को अच्छी तरह से लेके आते हैं और माता का स्वागत करते हैं। और माता का बहुत ही अच्छा मंदिर बना है, बहुत भव्य पूजा की है और पूरे लोगों ने बहुत अच्छा सहयोग दिया है और बहुत ही अच्छा लगा। सबने बहुत माता का अच्छा मंदिर बनाया है और सब लोगों का बहुत बड़ा योगदान है इसमें। सर, राम मंदिर के फैसले पे सुप्रीम कोर्ट ने जो भी फैसला दिया है काफ़ी ऐतिहासिक है और इससे 130 करोड़ भारतीयों के लिए खुशी का मौका आया है। और जितने भी हमारे देश के देशवासी हैं, हिंदू मुस्लिम जो भी है, सब एक धर्म के हिसाब से सारे लोग खुशी से इस फैसले का स्वागत करते हैं। देखो, राम मंदिर का जो ऐतिहासिक फैसला हुआ ये बहुत अच्छा है। 125 करोड़ सब पब्लिक खुश है और हिंदू धर्म में ये राम प्रतिष्ठान का होना जरूरी था। और उसी दिन हम यहाँ पर ठक्का पापा चेंबूर में जीर्णोद्वार शीतला माता का मंदिर का हम कर रहे मूर्ति स्थापना कर रहे हैं। ये बहुत पुराने है, ये मतलब जब देश का बंटवारा होता है उस समय का ये है। अभी मूर्ति हमारा 3 नंबर पाड़ा है ठक्का पापा कॉलोनी, वहाँ पर हम प्राण प्रतिष्ठा करेंगे आज। मेरा जन्म यहीं पे हुआ है। ये मंदिर 60-70 साल पुराना है। यहाँ पे शीतला माता जी का बहुत ही आशीर्वाद है। यहाँ के लोगों ने बहुत ही मेहनत और प्यार से ये मंदिर बनाया है। इसमें दोनों साथ में काम हुआ है। दोनों काम, ये राम मंदिर का फैसला और ये शीतला माता का मंदिर का भी काम साथ में हुआ है। और पूनम महाजन ने हमको बहुत अच्छा सहयोग दिया है इसमें और स्थानीय लोगों का बहुत बड़ा योगदान है। और हमारे देवी जी यहाँ पे, सुनील जी, भरत जी और मुरली जी और हमारे यहाँ पे सभी भाइयों ने इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है और हर प्रकार से सहयोग दिया है। रात दिन जैसे वो मजदूर काम करते हैं वैसे हम लोगों ने भी इनके यहाँ के लोगों ने, स्थानीय बच्चों लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। ये मंदिर शीतला माता का 60-70 साल पुराना है। मैडम का आभार शीतला माता मित्र मंडल की तरफ से, उन्होंने बहुत भरपूर सहयोग किया है। यहाँ के जो नगर सेवक है, राज्य लोगों का आभार व्यक्त करता हूँ। शीतला माता का मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा आज और कल 2 दिन में होने जा रही है। ये जो शीतला माता का मंदिर है ये बहुत साल पुराना है और जो भी हुआ है, अभी जो प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है वो बहुत अच्छी तरीके से हुई है। भावपुर। हाँ जी, ये जो मंदिर है ये मतलब 60-70 साल पुराना है। ये बहुत यहाँ के 3 नंबर पाड़ा वालों ने बहुत मेहनत की है। इन्होंने बहुत ध्यान रख के और अच्छे से इसको बनाया है। और हमारे जो नगर सेवक है राजेश फुलवारिया जी ने, इन्होंने बहुत अच्छे से सहयोग किया है। और पूनम ताई ने बहुत इसमें अच्छा सहयोग किया है, महाजन जी ने। तो ये उनके तरफ से ये मंदिर का नवनिर्माण हुआ है। और हमारे सभी लोगों ने इधर 3 नंबर पाड़ा वालों ने अच्छा सहयोग किया है। व्हिडिओ रिपोर्ट स्टीवन जॉन, KTV न्यूज, कुर्ला। आपल्या आजूबाजूला घडणाऱ्या घटना व घडामोडी पाहण्यासाठी KTV न्यूजच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा, लाईक करा आणि खाली असलेल्या कमेंट्स बॉक्समध्ये कमेंट्स देखील करा। तसेच नव्या व्हिडिओची नोटिफिकेशन मिळवण्यासाठी बाजूला असलेल्या बेल आयकॉनवर क्लिक करा। आपल्या परिसरातील बातम्या आमच्यापर्यंत पोहोचवण्यासाठी स्क्रीनवर दिलेल्या क्रमांकावर संपर्क साधू शकता। दूरध्वनी क्रमांक 9833235011। त्याचप्रमाणे अधिक माहितीसाठी स्क्रीनवर दिलेल्या KTV न्यूजच्या ईमेल ID वर देखील संपर्क करता येईल।